if you want to write the spelling of any spelling with the sound of k, जैसे मिल्क होता है, स्टैक होता है, पिक होता है, तो वेयर टू पुट के एंड वेयर टू पुट सी के, क्योंकि सी के एंड के दोनों का साउंड क है. हमें पता है, हमारी चीज़ें रटी हुई हैं, तो बट बच्चों को नाउ डे स्टूडेंट डोंट नो वेयर टू राइट के एंड वेयर टू राइट सी के. ओके, तो देयर इज वन रूल. If in the spelling there are short vowels like a e i o u, अगर ये आपके स्पेलिंग्स में आते हैं, put there c के, वहाँ पे क के साउंड को रिप्रेजेंट करने के लिए आएगा सी के. एंड इन द स्पेलिंग इफ योर कॉन्सोनेंट्स, ओके, कॉन्सोनेंट मीन्स अपार्ट फ्रॉम वॉवेल्स ए ई आई ओ यू को छोड़ के जो भी अल्फ़ाबेट्स हैं हमारे ए बी सी डी में, हमारे लेटर्स हैं, अगर वो लेटर्स आते हैं तो पुट देयर के. अपार्ट फ्रॉम दिस, अगर आपके स्पेलिंग में अगर आता है डबल वॉवेल्स ए ई आई ओ यू के डबल ओ ओ ई आई ए आई ओ ए, तो वहाँ पे भी लगेगा के. तो के दो जगह लगेगा, इन विद द कंसोनेंट्स एंड विद द डबल वॉवेल लेटर्स ए ई आई ओ यू, और सी के वहीं लगेगा जहाँ पे आपके शॉर्ट वॉवेल स्पेलिंग्स में प्रेजेंट है, लाइक पिक, लिक, रॉक एक्सेट्रा.